और अभी आगे चुकी है इसलिए देखते हैं ये जगह पे चल रहा है ये भाई से दोस्त जो है वो पहले इतना है इतना सी है ये मेकअप नहीं है ये क्या ये दो चीजें ये भी उसकी बाइक है नाम नहीं रात को 1 बजे रात 1 बजे तो वीडियो का इतना यार किसी की मौत हो गई यार मेरा पीछे रेसिंग लगा था और ये बड़ी सी बाइक तो रेसिंग लगा था इसके बाद टूट के कायम से लगा था और जब तक रेस हुई थी मुझे नहीं था कि नहीं आ जाए तो भी चीज है टाइम लॉस करते हैं और दिखा दो बाइक की कम है अभी हम ये बाइक को हम ठीक है यार भैया छोटी लगा रहे हो कलाकार ओ भाई तेरा भाई तेरा नहीं ड्राइव कर रहा था अरे ना तो मैं कभी नहीं कर रहा हूं अच्छा है पुराने वाले वायरस निकाल कर हां हां बोलो गाड़ी मस्त थी अभी हम चलेंगे गाड़ी में चल गाड़ी से वहां पर वैसे करना है
ये जाओ भाई तो लेकर है चलने का ये तो मेरी पुरानी टाइम पड़ी है इंटरनेट नहीं करा मैं ये उसको कर शांत रहो शांत कभी भी हो सकती है कभी भी हो सकती है यार ये मुझे आगे बेटा मुझे आगे रखना पड़ता है कोई तो चीज बात मानेगी कैसे मैं नहीं सामने ये बात नहीं अच्छा डर लग रहा है हां डर लग रहा है इसको भी नहीं डर लग रहा है मुझे नहीं लग रहा मुझे नहीं लग रहा गाइस वो तो दूसरा घर है तो मेरा अपना घर है ये देखो ये लोग कह रहे नहीं मान देख ले इधर है इधर ये देखो मेरी मस्टैंग अबे किसने तोड़ी कोई किसने तोड़ी मस्टैंग टूट गई क्या मस्टैंग तोड़ी किसने यार मस्टैंग टूटी है हां गाड़ी तोड़ी किसी ने मेरी तुरंत ये तो मस्टैंग टूटी किसी ने यार भाई मुझे तो सामने आ गया नहीं आएगी यार नहीं होती है कभी नहीं यार गाड़ी तोड़ी किसी ने ये चुप चुरान है कब तक भाई चुरान इसके अंदर क्या पागल हो गई देखो भाई पैर में कितनी गोलियां पड़ी हैं ये भाई पुलिस ने कब तक लिया चुरान को नाम भाई गाड़ी भी तो नहीं है क्या करना है तुम थे ये गाड़ी आप एक करोगे डिफेंडर नहीं है लेकिन जुलेल का है ये समझ चल रहा है जुलेल का है ये भाई ये जुलेल का है ये जुलेल का है पूरी बात का घर पता नहीं नहीं पता ये हर चीज पता है ये तो मेरे पूरी रोड है दा बंदा अभी माने नहीं अभी ये जुलेल का घर है नहीं मेरा है तुम किसके खाओ मैं कहीं नहीं टूटा था क्या हो गया रे किससे टूटा था तुम तीनों से किससे टूटा था हैं बता दो शराफत से तो पिस्टल लगाते शाबाश पिस्टल भी होगा बम छोड़ इनको हम लोग टपाएंगे सारों को मारता है सब कोई मुझे लग रहा है देख फौजी छोड़ ये क्या माथे का नाम ये इधर ही देख रहे इधर मारूंगा ठोक दूंगा खाला तुम क्या देख रहे हो उधर खड़ी तो है और क्या चलो मुझे देखो मारूंगा थप्पड़ बेटा ये वाली गन है ना ये तुम्हारा असर असर कर देगी मार दो इसको ना ये खतरनाक है कोई आम गन नहीं है ना आम तो सही जवाब चलिए भागेंगे इधर कुछ नहीं होगा गाड़ी में भी लगा ये गाड़ी अंदर से कैसे गाड़ी तो आओ जल्दी अंदर पहले तो तुम्हारे माथे पर लगा देते नहीं पता ही नहीं तुम्हारे पर लगाना जरूरी है चाचा सेक्शन पे भी लगा वाला पर सबसे ज्यादा सही तुम ज्यादा इधर रखो ना मेरे मुंह पे तो नहीं लगा जल्दी से बस तूने बहुत पता रे ये हम लोग देंगे ना फिर और तुम्हारे स्टार को पहले ये मैं अभी रुक अंदर नहीं आ सकता मैं अंदर नहीं आ सकता ये हाथ पर जाके देख ऊपर तो खाली है ये देखा दिखा ना जन होंगे इन्होंने पाले भी होंगे क्या पागल हो गई जिना थोड़े ऊपर जेल हो गई जेल दिखा दे यार ये तो फिर से पास चला इनको हम लोग अंदर बैठे इसका मतलब अंदर नहीं बैठते बच्चे हम लोग छोटे बच्चे नहीं कच्चे भी बड़े बेटे आराम बच्चे नहीं है जंगल है ठीक है किसने मारा था तुम्हें टपाया था इसने इसकी शक्ल तुम्हें लग रही होगी चलो काफी है हां तुम पे भी फेंको ना तो एक दफा चोर के जेल में ऊपर चेक करो ऊपर कुछ भी नहीं होता खाली है जैसे इंसान दिखाओ तो दिखा दो खाली है देखो बस और ऊपर मारो यहाँ से नहीं और ऊपर यहाँ से हां मार दे नहीं जिम में कैसे मैंने मार दिया दोबारा कर इसको क्लिक सही मार के नहीं यार तू क्या कर रहा है मोबाइल चल के नीचे चला रहा है ऐसे कैसे नाम दिया हैं वेस्टेड ना यस हम लोग चलते दूसरा निकाल दो प्लीज इसमें चले नहीं नहीं बाइक यस गाड़ी हां बाइक में बहुत बाइक नहीं
कोई अच्छी बाइक नहीं तो भूसा बेकार है, सिर्फ 2 बाइक है फजूल सी। ना कोई सवाल है, लेकिन उनका कोड खुलेगा ही नहीं ना। और अपना लगाना बाहर चलेंगे ना। बाय बाय गाड़ी, गाड़ी तो ही थोड़ी ले ले वही ले गाड़ी वाड़ी की टक्कर। चलो मैं घर में चल के देखते हैं। अब मेरा ही घर है और किसका है यार चलते नहीं। अबे नहीं, एक चीज मंगाओ, तुम हैरान हो जाओगे। नहीं 5 नहीं यार, ये देखो मैं एक ऐसी चीज मंगाऊंगा तुम लोग हैरान हो जाओगे। ना यार मंगवा लो। डायनासोर, देखो डायनासोर पाला है। अंदर चलो ना, डायनासोर लेकर डायनासोर चुराने को भी मार देगा। इससे नीचे करते हैं, इसे मारते हैं यार। ये देखो लोग जानवर ज़िबा कर रहे हैं, ज़िबा कर रहे हैं लोग। पागल, ये बहुत तगड़ी है। मतलब ये बिल्डर है तो इससे थोड़ी ना होता है। भाई तक इसका नहीं क्या इससे नीचे वाला ये भाई है ठीक है। अरे भाई ये क्या तोड़े पड़े थे? नहीं मारेगा ये हैं कि तुम भाई भाई कौन से मारता है ये कार कौन से कौन मारता है? अरे समझ नहीं है भाई बच्चे दिखा देना वरना हम मारेंगे कुछ दिक्कत नहीं। अभी तोड़ो भाई से बाय मैं कम गया इधर ही तो था। अरे भाई गायब हो गया गलती से। चेकअप चेकअप ठीक है नीचे पड़ गया हमारी गाड़ी ठीक है हमारी गाड़ी कैसा ठीक है आ गया है गाड़ी टूटी हुई थी वो उसका है। कैसे से मैं मस्टैंग है तुम्हारी तो गाड़ी है वो। मेरे पास एक और भी कोड है 99 वाला ये 909 इसका रैंक फाइल और सब निकाल दो ना भाई काला सादा किस बंटी को मारना चाहिए? अबे बंटी को भाई हां भाई जल्दी अबे क्या हटेगा नहीं मारना नहीं हल्का हो गया हल्का छोटी छोटी को 400 है ये मोटा कैसे है मोटा कैसे आता है ये आवाज साता आवाज अब दाम का क्यों लगा हुआ है